कल दर्द ना ठीक है चेक कर दो दिखा देते ठीक है फिर एक घंटा का चल गए हमारे में फोन लाते थे हम 20 दिन हो गए पूरा 5 दिन तो कल ही हो गई ठीक है तो बोला ना देख क्यों मारे नंबर बाहर जा रहा है खड़ी की ना चला रही तो ये मैंने मारे पीछे से उनके फिर हमारे पीछे से जो ना किसी का 4-5 दिन में ना ठीक हो जाए अब कितना ही हुआ बंदे